मे मगरारा मोरिया तालर चूण करंत रुत आय नी बोला तो हिया फूट मरंत हिया फूट मरंत। रचना मैं तुम्हारा था तुम्हारा रेगिस्तान तुम्हें पुकारता हूँ इस नई पीढ़ी को पुकारता हूँ लौट आ मेरे लाल लौट आ मेरे आंगन में तुम्हें लगता है कि अब मैं अधिक तपता हूँ या मेरी लुएं अधिक गर्म है अब नहीं मैं ऐसा नहीं ना ही मैं ऐसा कभी था। यहाँ तुम्हारे पूर्वजों ने अपना जीवन गुजारा है यहाँ तुम्हारी पिछली पीढ़ियों ने अपना जीवन गुजारा है। मैं वही का वही हूँ। सुनो मैं क्या कहता हूँ तुमसे। लू बह चली है अपने चिर परिचित अंदाज में सहम गया मैं रेगिस्तान हूँ। ये बड़बड़ती पता नहीं क्यों और कैसे मेरे हिस्से में आन पड़ी है। मैं ठोर देता हूँ इसे बहने को बजने को इसके संग उष्ण प्रवाह होता है तप्त गर्म लोहो सा रक्तिम मैं ठहरा शीतल और आसुत जल सा निर्मल सदियों से थपेड़े सहन करता हुआ। मेरे पुरखे कहते थे कि जो भौंकता है वो काटता नहीं। मैंने गिन के गांठ बांध रखी है मेरे पूर्वजों की बातें। वे बताते थे कि बेटा हम कभी सागर हुआ करते थे। मुझे सहसा तिथि सागर से कुछ नाम कौंद आते और मेरे पूर्वज बेइंतहा प्यारे लगने लगते कि भले ही शुष्क सही पर मेरा इतिहास आर्द्र और सजल है। अब हमारे मुंह खीर और सीढ़ियों को बाहरी हवा लग चुकी है जैसे पहले भूत या भूतनी लगते थे। वे अब पराई छांव की तुलना में स्वयं को दीनहीन और क्षीण महसूस करने लगे हैं। ये वो बरसाती नाले या गिरगिटे हैं जो कपड़ा तक उधार का पहनते हैं और तथाकथित आधुनिक होने का दिखावा करते हुए मुझ रेगिस्तान पर अपनी कोड झाड़ते हैं और बोलते हैं कि काश मैं इस निर्जन रेगिस्तान पहले दरकिनार कर पाता। सुनो वत्स तुम्हारी माताश्री और पिताश्री से मेरे बारे में पूछना। शुष्क और संसाधन रहित होने के बावजूद मैं स्वयं पर निर्भर और स्वयं हूँ। तुम्हारे परिजनों की आंख गहरा झांक कर देखना कभी जैसा मेरे केर खेजड़ी और रोहिड़ में देखते हैं जैसा तुम्हें अपनी गोद में लिए देखते हैं कि जब तुम एक लार्वा से अधिक चींटी जैसी। मैं तुम्हारी माँ की कंचुकी और चूंदड़ी में बसा पसीना हूँ। तुम्हारे पिताश्री के अंग रखे और पोतिये से बहता श्रम कण हूँ कि जो मोगरे की खुशबू को नॉक आउट कर देता है। मैं वही थड़वट वत्स मैं वही थड़वट हूँ वत्स। कुछ कुछ वर्ष पीछे लौटकर स्वयं को मेरे संग महसूस कर माटी से बने बर्तन बड़ा सा बेड़ा पानी की एक बूंद के लिए भटकते तुम और तुम्हारा परिवार घड़े और मटकियां में भर भर लाते थे। तुम वो अमृत की बूंदें और अपनी टांकली भरते थे। सप्ताह सप्ताह नहाते नहीं थे तुम। डेढ़ी भर पानी तब बिस्लेरी हुआ करता था। चिमनी और लालटेन दूर की कोडी जब तुम खीरा और अंगारा भी पड़ोसी से मांग कर लाते थे। मैं रेगिस्तान सदियों से निर्विकल्प तुमसे मतलबियों ने मुझे सिखा दिया। जब मैं पहले कभी सागर हुआ करता था तब मेरे अंक से खेलते थे वो निर्दोष जलचर जिनके अवशेष अब भी मेरी गोद में तुम्हें मिलते हैं। अब भी वक्त है प्यारे समझ को परिपक्व कर और आधुनिकता के चश्मे को उतार फेंक और लौटा मेरे पहलू। मैं तुम्हारी पीढ़ियों को सहेजा है। ये तुम प्रथम पीढ़ी हो कि जो मुझसे अलगाव बनाए। मैं था तुम्हारी पीढ़ियों का गवाह साक्षात बस यही कहता हूँ कि लौट आओ पुनः
अपनी माँ की गोद को महसूस करने। मैं आज भी निष्कलंक और निर्मेश उड़ीक रहती है तुम्हारी कि कभी न कभी आओगे, मतलब से ही सही, गर्व से ही सही, पर मेरे आंचल कि जो सदैव से तुम्हारी होरडी कथा गाता रहता है। तुम भूल सकते हो मुझे, मैं कभी न भूल सकता तुम्हें, मेरे साफ सुथरे दोहरे और हर वह वनस्पति कि कदाचित तुम्हारी स्मरण में हो। वह सब तुम्हें याद करते हैं, लौट आओगे ये, और मेरा पारिस्थितिक तंत्र तुम अवगुणी नहीं है, बस सब वही है और वैसे ही है जैसे तुम छोड़ गए थे। एक बार आकर उस झाड़, उस खेजड़ी, उस रोहिड़े, नीम और गेंदुड़ी को स्पर्श कर दुलार पालो कि जिसकी छां तले तुम्हारा बचपन बीता था, जहां तुम अपने बाल सखाओं संग खेले कूदे और बड़े हुए थे। वो रंबाता गोवंश, हिनहिनाते अश्व, मिमियाती भेड़ें, बकरियां सब तुम्हें याद करते हैं। हमारे सर्वकालीन साथी ऊंट अब चूकने की कगार पर, जानलेवा पांच जैसी बीमारी के तले झोंपड़ियां अपना अस्तित्व खोने को है, और मनुष्यता तो कब की जा चुकी है। वक्त हो तो आकर निहार लो प्रिय, मैं वही हूँ जो तुम्हारी 7 पीढ़ियों का गवाह। फिर न कहना कि देरी हो गई, तुम्हारी पीढ़ियों के वैभव को अपने अंक में लपेटे हो। चाहना है कि तुम आकर उसे संभालो। प्राकृतिक आपदाएं तभी विभत्स और हृदय विदारक सी बन उठती है जब तुम बेगरज और मतलबी हो चलते हो। मैं अब भी तुम्हारा हितैषी और परिजन हूँ जो तुमसे निवेदन करता हूँ, लौट आओ मेरी गोद, मेरे आंचल में यत तत उसी इस विदेशी झाड़ीनुमा जहरी विषधारा को साफ करो और प्राकृत प्रेम कायम करो। मेरी आखिरी उम्मीदें तुम ही हो, बस सागर से सहरा बन गया है तुम्हारी हठ धर्मिता तले, और अब भी कहना ना मानो तो जल जला तो हो ही रहा है। फिर ना कहना कि चेताया नहीं, आओ और सहज लो अपनी मातृभूमि को। ये चित्र धोरों के विलय और खिला आग भी आपसे यही निवेदन करता है, प्रतीत होता है, लौटा तुम्हारा थार, तुम्हारा रेगिस्तान तुमसे यही कहता है। इसी के साथ ये रेगिस्तान यही कहता है मित्रों आपसे, लौट चलो उसकी ओर। हमारे चैनल में सदस्यता लें, अधिक से अधिक अपने मित्रों को जोड़ें।